आज मौसम काफ़ी अच्छा है, बारिश हो रही है। ठीक है, तो कुछ शुरू करना चाहूँगा कि ऊपर वाला आज एक अलग ताना बाना बुन रहा है। ऊपर वाला आज एक अलग ताना बाना बुन रहा है। वो जिसको देखने के लिए तरस जाता था मैं, आज मेरी कहानी बैठ के सुन रहा है। तो दोस्तों, ये कहानी उस लड़के की है जो एक लड़की से बहुत प्यार करता है। ठीक है, तो जब आप प्यार करते हो तो आप उस इंसान को कोई नाम देते हो, क्योंकि वो नाम क्या करता है, वो नाम उस इंसान को आपसे कनेक्ट करता है। आपका सारा लव, आपका अफेक्शन सब कनेक्ट करता है उस इंसान से। तो हमने भी किसी को नाम देने की सोची, पर कंफ्यूजन ये था कि क्या बोलें, क्या कहें। तो सोचा उसी से पूछ लिया। तो उसी पे अर्ज किया है कि चलो फिर से तुम्हें एक नाम देते हैं, तुम्हें फिर से अपना कहते हैं। कि चलो फिर से तुम्हें एक नाम देते हैं, तुम्हें फिर से अपना कहते हैं। पर ख्याल में है क्या पुकारें तुम्हें, तुम्हें जाने गजल बुलाएं, तुम्हें जाने गजल बुलाएं, क्योंकि हर गजल की शायरी तुम हो। या रक्से कमर बताएं, या रक्से कमर बताएं, क्योंकि रोशनी से ज्यादा चमकती तुम हो। तुमको हमराज कहकर पुकारें, तुमको हमराज कहकर पुकारें, क्योंकि दिल की हर साजिश की गवाह तुम हो। या सयोनी कह के नवाजें तुम्हें, या सयोनी कह के नवाजें तुम्हें, क्योंकि इस रूह की प्यास तुम हो। तुम्हें नूरी बताएं सबको, तुम्हें नूरी बताएं सबको, क्योंकि अधूरे प्यार की तलाश तुम हो। या मदनों कहें तुम्हें, या मदनों कहें तुम्हें, क्योंकि इबादत का मेरा ये जहां तुम हो। चलो जाने अदा कहते हैं तुमको, चलो जाने अदा कहते हैं तुमको, क्योंकि तमन्नाओं के कत्ल का सबब तुम हो। सोचते हैं फिर से तुम्हारे माथे पे सितारे सजा देते हैं, तुम्हें फिर से अपना मान के गले से लगा लेते हैं। कि सोचते हैं फिर से तुम्हारे माथे पे सितारे सजा देते हैं, तुम्हें फिर से अपना मान के गले से लगा लेते हैं। चलो फिर से तुम्हें एक नाम देते हैं, तुम्हें फिर से अपना कहते हैं। चलो फिर से तुम्हें एक नाम देते हैं, तुम्हें फिर से अपना कहते हैं। तो दोस्तों, कभी कभी कहानियों में क्या होता है कि हाँ, मैं तुमसे बहुत कुछ कहना चाहता हूँ, तुमसे बहुत कुछ बताना चाहता हूँ, तुमसे बात करना चाहता हूँ, पर क्या कहूँ कि कर नहीं सकता, क्योंकि वो तुम थे जो मुझे छोड़ कर गए थे, मैं वहीं पर था। ठीक है, और कभी कभी तुम आते हो, सुनते हो, समझते हो, बात करते हो और कहते हो कि यार तू तो मुझे भूल गया। तो ऐसा नहीं है, ठीक है, क्योंकि भले ही कहानियां कुछ भी हों, पर किरदार तो तुम्हारा ही था। तो उसी पे कुछ लिखा कि हाँ कुछ रास्ते हैं, कि हाँ कुछ रास्ते हैं जो तुम तक जाते हैं। वो जो छोटे छोटे किस्से थे उनको कहानियां बनाते हैं। हाँ कुछ बातें हैं, हाँ कुछ बातें हैं जो बस तुम्हारी हैं। आज भी तन्हाइयों में वो प्यार से गूंजती सारी की सारी है। हाँ वो पन्ने सब तुम्हारे ही लिखे हुए हैं, हाँ वो पन्ने सब तुम्हारे ही लिखे हुए हैं, कुछ मुस्कुराहटों से, कुछ तमन्नाओं से भरे हुए हैं। हाँ वो वक्त की रसोइयां भी बस तुम्हारी, हाँ वो वक्त की रसोइयां भी बस तुम्हारी हैं। मेरी आंखों से गिरती हुई ओस की कुछ बूंदें प्यारी प्यारी हैं। हाँ वो मौसम तुम्हारे नगमे गाते हुए बीत जाते हैं, हाँ वो मौसम तुम्हारे नगमे गाते हुए बीत जाते हैं। कभी हंस के कभी रुला के वक्त में पीछे खींच ले जाते हैं। हाँ वो अधूरी दास्तानें और दिल तोड़ने के दस्तूर तुमने ही बनाए, हाँ वो अधूरी दास्तानें और दिल तोड़ने के दस्तूर तुमने ही बनाए हैं। मोहब्बत के फलक पर अब बस वीरानियों के बादल छाए हैं। हाँ वो बिना हसरतों के प्यार के सबब भी तुम्हारे सिखाए हुए हैं, हाँ वो बिना हसरतों के प्यार के सबब भी तुम्हारे सिखाए हुए हैं। मेरी जिंदगी से लड़ने के हौसले उन्हीं ने बनाए हुए हैं। तो गाइस, ये लास्ट लाइन है और ये वाकई में मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि तुम चले गए तो क्या हुआ, अब हमारी मोहब्बत और वो हंसी लम्हे मेरे साथ ही रहते हैं। कि तुम चले गए तो क्या हुआ, अब हमारी मोहब्बत और वो हंसी लम्हे मेरे साथ ही रहते हैं। तुम्हारे ना होने पर हिम्मत बंधाते हैं और जिंदगी में आगे बढ़ने के इल्हाम देते हैं। तो ख़त्म करना चाहूँगा एक आखिरी शेर से जो मुझे बहुत पसंद है। ठीक है, शायद आपको भी पसंद आए। कि मोहब्बत के साथ कही थी उसने, अपनी आंखों से कायनात कही थी उसने। क्योंकि अक्सर मैं अपने आप को उसकी आंखों में ढूंढता रहता था।
ठीक है। और सच बताऊं, मैं उसको ओशन आइज बोलता था, क्योंकि उसकी आंखें सागर नहीं महासागरों से ज्यादा गहरी थी। कि मोहब्बत के साथ कही थी उसने, अपनी आंखों से कायनात कही थी उसने, और हम उसके प्यार में कुछ ऐसे टूटे, और हम उसके प्यार में कुछ ऐसे टूटे, लगता है बिखरने की बात कही थी उसने। ठीक है, थैंक यू गाइस। बेहतरीन नज़्मों और गज़लों के लिए सब्सक्राइब करें द सोशल हाउस को।